मैं सतविंदर हसन वालिया चंडोक बनाने जा रही हूँ आज नमक पारे। नमक पारे बनाने के लिए हम एक बड़ा बाउल लेंगे, उसमें 2 कप मैदा डालेंगे, आधा कप ऑयल डालकर उसको अपने दोनों हथेलियों से अच्छी तरह से रगड़ कर ऑयल को मैदे में मिक्स कर लेंगे। जब मुट्ठी बनने लग पड़े तो समझिए कि हमारा मैदा अब गूंदने के लिए तैयार है। उसके बाद हम 2 टेबलस्पून अजवाइन और 1 टीस्पून नमक डालेंगे। आप भी स्वाद अनुसार बड़ा कम कर सकते हैं। और फिर आटा गूंदने के लिए आधा कप पानी की मदद से हम गूंदेंगे। और आटा जो है मैदा वो ना ज़्यादा टाइट होना चाहिए और ना ज़्यादा ढीला। उसको अच्छी तरह से गूंद लीजिए और गूंदने के बाद उसको आधे घंटे के लिए कवर करके अलग से रख दीजिए। फिर गैस ऑन करके आप ऑयल डालकर उसको गर्म होने के लिए रखें। इतनी देर में आप आटा लें, आटे को अच्छी तरह से मलें। उसके बाद उसको काट कर छोटे छोटे गोले बना लें और बेलन की मदद से उसको बेल लें। फिर चाकू की मदद से उसमें आप लाइनें डालें सीधी, और उसके बाद तिकोनी लाइनें डालकर उसको काट लें। फिर चाकू की मदद से ही एक प्लेट में उनको आप इकट्ठा करते जाइए। इसी तरह से आप दूसरे के साथ करिए, फिर तीसरे के साथ सेम प्रोसेस। इसी तरह से आप इकट्ठे करते जाइए। अब आपकी गैस तेल गरम हो चुका है, उसके अंदर आप वो नमक पारे डाल दीजिए और कलछी की मदद से आप उनको हिलाकर धीमी आंच पर तल लें। जब तक वो तल रहे हैं तब तक आप बेलें और काटें। अब ये देखिए, जो जुड़े हुए भी होंगे उसको आप हल्का सा अलग अलग करेंगे तो वह एक एक पारा, नमक पारा अलग अलग हो जाएगा। अब जब वो हल्का तल जाए तब उसको आप बाहर निकाल लीजिए एक छन्नी में। इसको हल्के रंग पर ही बाहर निकाल लीजिए, क्योंकि ये बाहर आने के बाद भी ये अपना रंग बदलता है और गाढ़ा रंग का होने लग पड़ता है। अगर पहले ही हम ब्राउन करके निकालेंगे तो बाहर आके वो बिल्कुल काला ही लगेगा। छलनी में निकालने से ये होता है कि फालतू का तेल जो है वो बाहर निकल जाता है और हमारे नमक पारे क्रिस्पी और यम्मी तैयार हैं।